हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इंग्लिश समरी जोन। फ्रेंड्स, आज हम तोरू दत्त के द्वारा लिखी गई पोएम आर कैसोरीना ट्री की एक्सप्लेनेशन देखेंगे। ये पोएम पहली बार 1881 में पब्लिश हुई। इस कविता में तोरू दत्त ने बचपन में इस पेड़ के नीचे अपने सिबलिंग्स के साथ बिताए गए पलों को याद किया है जो अब नहीं रहे। एक तरह से तोरू दत्त ने इस पेड़ के साथ में अपनी बचपन की कहानी को बताया है और वह चाहती है कि दुनिया उसके कैसोरीना पेड़ को हमेशा याद रखे। इस पोएम में टोटल 55 लाइन्स है और 5 स्टांजाज में डिवाइडेड है। प्रत्येक स्टांजा की राइम स्कीम है ABBA CDDCEEE। पहले स्टांजा में कवि कैसोरीना ट्री को डिस्क्राइब करती है। वह कहती है कि लाइक अ ह्यूज पाइथन वाइंडिंग राउंड एंड राउंड द रग्ड ट्रंक इंडेंटेड डीप विद स्कार्स। एक लता एक विशाल पाइथन यानी विशाल अजगर की तरह पेड़ के उबड़ खाबड़ तनों के चारों ओर घूमती है जिस पर गहरे निशान हैं। अप टू इट्स वेरी समिट नियर द स्टार्स। तारों के निकट लता अपने सबसे ऊपरी भाग शीर्ष तक चढ़ जाती है। ए क्रीपर क्लिम्स इन हुज एम्ब्रेसेस बाउंड नो अदर ट्री कुड लीव। वह उस पर रेंगते हुए चढ़ती है, कोई भी अन्य वृक्ष इस लता से बच नहीं सका। बट गैलेंटली द जेंट वियर्स द स्कार्फ। लेकिन विशाल कैसोरीना पेड़ बहादुरी से लता को ऐसे पहनता है जैसे कि वह एक स्कार्फ पहने हुए हो। And flowers are hung in crimson clusters, all the bugs among whereon all day are gathered bird and bee। लाल रंग के फूल शाखाओं में ग्रुप्स में खिलते हैं जहाँ पूरे दिन पक्षी और मधुमक्खियाँ इकट्ठी होती है। And oft at nights the garden overflows with one sweet song that seems to have no close, sung dark फ्रॉम आर ट्री वाइल मैन रिपोज। और रात में बगीचे में जब लोग इस पेड़ के नीचे सोते हैं तो अंधेरे में इस पेड़ से एक मधुर गीत गाया जाता है जिसका कोई अंत नहीं है। When first my casement is wide open through at down my eyes delighted on it rest। जब तोरू दत्त सुबह भोर में अपनी खिड़की खोलती है तो उनकी आंखें कैसोरीना पेड़ को देखकर खुश हो जाती है। समटाइम्स एंड मोस्ट इन विंटर, कभी कभी ज़्यादातर सर्दियों में। ऑन इट्स क्रेस्ट अ ग्रे बेबून सिट्स स्टेचू लाइक एलोन वॉचिंग द सन राइज। सर्दियों में एक भूरे रंग का बबून पेड़ के ऊपरी भाग पर मूर्ति की तरह अकेला बैठ जाता है और वह सूर्योदय को देखता है। While on lower bugs his puny offspring leap about and play। और निचली शाखाओं पर उस बबून के छोटे छोटे बच्चे उछल कूद करते हैं और खेलते हैं। And far and near कोकिलाज hail the day। and पास की और दूर की कोकिलाएं दिन में चहचहाट करती है। And to their pastures wend are sleepy cows। जबकि सोई हुई गाय अपने चारागाहों में चली जाती है। एंड इन द शेडो ऑन द ब्रॉड टैंक कास्ट बाय दैट होर ट्री सो ब्यूटीफुल एंड वास्ट। और कैसोरीना पेड़ सुंदर और विशाल होर पेड़ के आसपास बड़े टैंक पर शेडो छाया डालता है। द वाटर लिलीज स्प्रिंग लाइक स्नो एनमास्ड। यहाँ पर वाटर लिलीज जल कुमुद बर्फ़ की तरह खिलते हैं। बट नॉट बिकॉज ऑफ इट्स मैग्निफिशेंस डियर इज़ द कैसोरीना टू माई सोल। पोइट यहाँ पर कहती है कि कैसोरीना वृक्ष केवल अपनी भव्यता या विशालता के कारण मेरी आत्मा को प्रिय नहीं है, बल्कि बीनीथ इट वी हैव प्लेड दो ईयर्स मेरोल ओ स्वीट कंपनीज लव्ड विद लव इंटेंस फॉर योर शेक्स शेल द ट्री बी एवर डियर। बल्कि वह कई साल पहले इसके नीचे अपने प्यारे साथियों के साथ खेल चुकी है जिनसे वह वास्तव में प्यार करती थी। उनकी खातिर पेड़ उसे हमेशा प्रिय रहेगा। ब्लेंट विद योर इमेजेस इट शेल अराइज इन मेमोरी। पेड़ उसकी यादों में उसके पुराने साथियों की इमेजेस के साथ दिखाई देता है।
टिल द हॉट टीयर्स ब्लाइंड माइन आइज। और इन सभी बातों को याद करके कवि की आंखों से आंसू आ जाते हैं। कवि के दोस्त अब मर चुके हैं, यही वजह है कि उसकी यादें उसे बहुत दुखद लगती है। What is that dig like murmur that I hear like the sea breaking on a single beach? कवित्री कंकड़ पत्थर वाले समुद्र के किनारे के सामने समुद्र की तरह एक दुखद पूर्ण बड़बड़ाहट को सुनती है। It is the trees lament an eerie speech that happily to the unknown land may reach। वह कहती है कि यह पेड़ का विलाप है, यह पेड़ का रोना है, यह एक भूतिया भाषण की तरह है जो कि एक अननोन लैंड, अननोन भूमि तक पहुंच सकता है। पोएट को यहाँ पर ऐसा लगता है जैसे पेड़ भी उसके मृत दोस्तों का दुख मना रहा है। अननोन येट वेल नोन टू द आई ऑफ फेथ। कवि का कहना है कि ये जो रोना है वह अननोन हो सकता है, लेकिन यह पेड़ और उसके नीचे बनी यादों के प्रति वफादार लोगों के लिए यह हमेशा याद रहेगा। ओ आई हैव हियर्ड दैट वेल फार फार अवे इन डिस्टेंट लैंड्स बाय मैनी ए शेल्टर्ड बे। कवि ने दूर दराज के देशों में आश्रय प्राप्त खाड़ियों के उस विलाप को सुना है। When slumbered in his cave the water wreath। उसने इसे तब सुना जब जल आत्मा अपनी गुफा में सोई हुई थी। And the waves gently kissed the classic shore of French or Italy beneath the moon। और लहरें चंद्रमा के नीचे फ्रांस और इटली के क्लासिकल तट पर धीरे धीरे लुढ़क रही थी। When earth lay trenched in a dreamless swoon। और जब पृथ्वी स्वप्नहीन होकर सो रही थी। And every time the music rose before mine inner vision rose from sublime। और जब भी पोएट यह संगीत सुनती है तो उसे अपना इनर विजन दिखाई देता है। Thy form O tree as in my happy prime। और यह जो इनर विजन है यह उसकी जवानी के सुखद दिनों में कैसोरीना पेड़ का था। आई साथी इन माई ओन लाउड नेटिव क्लाइम। उसने पेड़ को अपनी प्रिय देसी जलवायु में देखा, इसीलिए जब वह घर से बहुत दूर होती है तब भी कैसोरीना पेड़ की इमेज कवि को बहुत आराम देती है। Therefore I fain would consecrate a lay unto thy honor। इसीलिए कवि उत्सुकता से पेड़ के रिस्पेक्ट के लिए कुछ न कुछ अपनी कविता में लिखेगी। Tree beloved of those who now is blessed sleep far away repose। वह पेड़ उन साथियों से प्यार करता था जो उसे जान से भी ज़्यादा प्यारे थे, लेकिन वे अब मर चुके हैं। Dearer than life to me alas were they। कवि अपने साथियों से बहुत प्यार करती थी लेकिन वे अब नहीं रहे। Must thou be numbered when my days are done with deathless trees like those in Borrowdale। कवित्री चाहती है कि जब उनकी मृत्यु हो जाएगी तो कैसोरीना पेड़ को बोरोडेल के पेड़ों के जैसे मृत्युहीन पेड़ों में गिना जाए। यह बोरोडेल के पेड़ों को बताता है जिन्हें विलियम वर्ड्सवर्थ द्वारा कविता में अमर कर दिया गया है। बोरोडेल अंडर हुज अवेफुल ब्रांचेज लिंगर्ड पेल। और इस पेड़ की भयानक शाखाएं हमेशा पीली पड़ी रही। वर्ड्सवर्थ ने उनकी भयानक शाखाओं के लिए ये पंक्तियां लिखी। फियर ट्रेमलिंग होप एंड डेथ द स्केल्टन एंड टाइम द शेडो। डर, कांपती आशा और मृत्यु, कंकाल और समय और छाया। एंड दो वीक द वर्स दैट वुड थाई ब्यूटी फेन। यहाँ पर कवित्री कहती है कि यद्यपि कैसोरीना पेड़ की सुंदरता के लिए उनकी कविता वर्ड्सवर्थ जैसे महान कवि की तुलना में कमज़ोर है। ओ फेन रीहियर्स, लेकिन फिर भी वह उत्सुकता से इस कविता को बार बार दोहराएगी। मे लव डिफेंड थी फ्रॉम ओब्लिवियंस कर्श। वह कहती है कि उसके प्रेम की शक्ति कैसोरीना पेड़ को हमेशा के लिए भुला दिए जाने वाले अभिशाप से बचाएगी। वह लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेगा। सो फ्रेंड्स, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक यू।